महादेव। ओम नमः शिवाय। जय शिव जय वैद्यनाथ। शिव शिव रटे तो संकट कटे, शिव नमस्कार भजो बारंबार। मूल मंत्र ओम नमः शिवाय जय वैद्यनाथ। आज दिन मंगलवार 22 अप्रैल 2025 वैशाख मास कृष्ण पक्ष नवमी में बाबा विद्यनाथ ज्योतिर्लिंग का दर्शन। नमः शिवाय। सभी भक्तों का कल्याण हो। बाबा विद्यनाथ सभी प्रतिभा बनाई रखे। हर हर महादेव। पूर्वोत्तरे प्रज्वलिता निधाने सदा वसंतम युजा समेतम सुरासुराराधित पाद पद्मम श्री वैद्यनाथम तम नमामि।